हाय फ्रेंड्स, सुजीत दत्त का स्वागत है। जैसा आपको थंबनेल से पता चलेगा, आज बात कर रहे हैं आपके फ़ोन का स्पीकर में साउंड आना बहुत कम हो चुका है या फिर अब बिल्कुल नहीं आ रहा है या फिर आता है तो रुक-रुक के आता है। तो आपको इसको ठीक कैसे करना है, इसको फिक्स कैसे करना है, इसका आज मैं पूरा तरीका बताऊँ। जैसा कि होता क्या है, जैसा कि देख सकते हो मैं फ़ोन का स्पीकर दिखा रहा हूँ। ये फ़ोन के स्पीकर से एक आवाज़ आता है जो बहुत कभी-कभी कम आने लगता है। अगर कम आता है तो फिर हमें सुनाई नहीं पड़ता है। जैसे किसी को कॉल करते हैं तो आवाज़ ही नहीं सुनाई पड़ता है, तो हमको लगता है क्या हो गया है फ़ोन में। तो इसको ठीक कैसे करना है जिससे कि ये आवाज़ भी बढ़ जाए, आराम से सही-सही आवाज़ आने लगे। इसके लिए घर बैठे ठीक करना है। इसके 2-3 सेटिंग मैं बताऊँगा जो सीक्रेट सेटिंग है। इसको अगर आप कर लेते हैं तो आराम से ये ठीक हो जाएगा। तो आइए हम वीडियो शुरू करते हैं। इसका पूरा प्रोसेस बताते हैं कि इसको ठीक कैसे करना है। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग को ऑन करेंगे। आपके फ़ोन की सेटिंग में बताते हैं क्या-क्या सेटिंग आपको करना होता है। सबसे पहले हम फ़ोन की सेटिंग पे आ जाते हैं। जैसे मैं अपना फ़ोन की सेटिंग को ऑन कर लेता हूँ। मैंने अपना फ़ोन की सेटिंग को ऑन किया, ऑन किए कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका है, जो सभी का सेम आएगा। आपका कोई भी फ़ोन होगा, सभी का सेटिंग सेम आएगा। अगर फ़ोन आपका कुछ और है, वर्क नहीं करेगा, तो आप अपने फ़ोन कौन-सा फ़ोन आपके कमेंट में ज़रूर हमें बता दीजिएगा, जिससे कि मैं दूसरे भी वीडियो बना सकूँ। अगर ये वर्क नहीं करता, लेकिन 100% ये सभी मोबाइल में वर्क कर जाएगा, तो आप ये वीडियो को बिना स्किप किए केवल पूरा देखिएगा। इसके बाद क्या करना है, सेटिंग ऑन करने के बाद आपको नीचे आना है। जैसा हम नीचे आते हैं, देख सकते हो एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। यहाँ देख सकते हो साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन है। आपका हो सकता है ये सेटिंग ऊपर नीचे हो। अगर ये सेटिंग आपको साउंड एंड वाइब्रेशन इसमें नहीं मिलता है, तो आपको क्या करना है, ऊपर आना है या सर्च पे आना है या लिखना है साउंड। जैसे कि मैं यहाँ लिख लेता हूँ SOUND साउंड। देख सकते हो मैंने साउंड लिखा, साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन आ चुका है। तो आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। मैंने यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करेंगे, देख सकते हो यहाँ पर 3 ऑप्शन दे रहे हैं। 3 ऑप्शन है, एक है साइलेंट, एक है वाइब्रेट, एक है रिंग। अगर आपने साइलेंट में डाल दिया होगा गलती से, तो आपको क्या है, ये पता ही नहीं चलेगा, साउंड का ये प्रॉब्लम हमेशा रहेगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे फर्स्ट वाले पे रिंग पे क्लिक कर देना है। ये क्लिक कर दिए, एक क्लिक कर दिए, यहाँ पे होगा ये आपका, ये ऑफ होगा वाइब्रेट ऑन रिंग। इसको ऑन यहाँ से कर दीजिएगा, ये कर दीजिएगा। यहाँ से एक सेटिंग हो चुका है। एक सेटिंग करने के बाद क्या करना है, यहाँ से यहाँ देख नीचे आना है। नीचे आएंगे, देख सकते हो ऑप्शन मिल जाएगा बहुत सारे। ऑप्शन पे यहाँ पे देख सकते हो क्या है, यहाँ पे लिखा है साउंड इफेक्ट सेटिंग। इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक किए, कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका होगा। यहाँ पर 4 ऑप्शन देंगे। यहाँ पे लिखिएगा स्मार्ट, एक देगा मूवी, एक गेमिंग, एक म्यूजिक। तो आपको यहाँ स्मार्ट पे क्लिक करना है। स्मार्ट पे क्लिक कर लेंगे। बाकी यहाँ पे देख सकते हो साउंड इफेक्ट है, इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे ओरिजिनल होगा, यहाँ ओ रियलिटी होगा, ओ रियलिटी पे टिक लगा देना है। यहाँ पे ये लगा दीजिएगा। बाकी यहाँ से बैक आ जाइएगा। यहाँ से पूरा बैक आ जाएगा। पूरा का पूरा यहाँ से बैक आ जाएंगे। बैक आके आपको ये वॉल्यूम एक बार चेक कर लेना है। जैसा कि मैं यहाँ पर चेक कर लेता हूँ वॉल्यूम। जैसा वॉल्यूम ये चेक करना है, वॉल्यूम पे क्लिक करना है। और वॉल्यूम पे देख सकते हो यहाँ पे होता है रिंगटोन, एक नोटिफिकेशन। तो रिंगटोन इसको पूरा यहाँ से बढ़ा देना है, पूरा बढ़ा देना है, जिससे साउंड वर्क सही से करे। यहाँ वॉल्यूम जंक्शन है, यहाँ पर देखते हो मीडिया है, मीडिया पे क्लिक कर देना है, रिंगटोन पे नहीं करना है। इतना सेटिंग आप कर लेंगे यहाँ पे। इतना सेटिंग करेंगे तो आपका 100% ये वर्क करना शुरू हो जाएगा। इसके बाद ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसके बाद भी अगर प्रॉब्लम आपका आ रहा है तो क्या करना है, इसके लिए क्या करना है, आपको प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे जाएंगे, प्ले स्टोर पे जाने के बाद यहाँ सर्च पे जाएंगे। सर्च पे आपको क्लिक कर लेना है वॉल्यूम, वॉल्यूम बूस्टर। वॉल्यूम बूस्टर सर्च करेंगे, कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका है। अब क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हो जो 4 नंबर पे, 4 नंबर पे इस पे क्लिक करना है, वॉल्यूम बूस्टर। यहाँ पर देख सकते हो, इसे आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। मेरा इंस्टॉल पहले से है, तो मुझे इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आपको यहाँ पर इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद क्या करना है, इसे डायरेक्ट ओपन करना है। इसको ओपन करेंगे, जैसे मैं ओपन करके आपको दिखाता हूँ। जैसे मैंने ओपन किया, ओपन करेंगे, देख सकते हो ये वॉल्यूम है, वॉल्यूम को इसे फुल कर दीजिएगा, यहाँ से पूरा कर दीजिएगा। ठीक है। अब बूस्टर है, बूस्ट है, बूस्ट को थोड़ा सा बढ़ाइएगा, एक साथ मत बढ़ाइएगा, थोड़ा थोड़ा बढ़ा के देखिएगा। इसके बाद देखिएगा आपका ये वर्क करने लगा होगा, क्योंकि इसको ज़्यादा बूस्ट मत कीजिएगा, थोड़ा थोड़ा कीजिएगा, थोड़ा थोड़ा। आपको जब देख लीजिएगा ये वॉल्यूम पूरा आने लगा है, तो आपका काम कर जाएगा। ये फुल करने की, बूस्ट करने की जरूरत नहीं होती। बूस्ट आपका 40% तक लास्ट यहाँ से करिएगा, इसके ज़्यादा मत कीजिएगा, क्योंकि यह ऑलरेडी बहुत ज़्यादा साउंड आपको देना लगेगा। तो आपका ये प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो पसंद आई होगी। पसंद प्लीज लाइक कीजिएगा और सिर्फ फ्रेंड को शेयर कीजिएगा। अभी कोई प्रॉब्लम आ रहा है मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या इंस्टाग्राम की आईडी मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वहाँ मुझे फॉलो करके रखेंगे तो वहाँ मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।